हेलो फ्रेंड्स, ज्ञान स्टूडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना बिल्कुल न भूलें। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम सभी जानते हैं एक और नए आयुर्वेदिक नुस्खे के बारे में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाली हूँ सूखी खांसी के इलाज के बारे में। यदि आपको सूखी खांसी आती है तो आप इसे किस तरह से ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, सूखी खांसी जो होती है वह आपको सर्दी जुकाम की वजह से आती है। यदि आपके अंदर सीने में कफ जम जाता है और वह लंबे समय तक जमा रहता है तो इसकी वजह से आपको सूखी खांसी आने लगती है। तो आप ऐसे में क्या करें कि जो पके हुए आम रहते हैं उसे गर्म राख में दबाकर भून लें और ठंडा होने पर इसे चूसें। तो इससे जो सूखी खांसी होती है वह ठीक हो जाती है। सूखी खांसी को ठीक करने में यह उपाय कारगर है। तो यदि आपको भी खांसी आ रही है तो आप इस उपाय को अपना कर देख सकते हैं, इससे आपको लाभ होगा। तो दोस्तों, यह थी छोटी सी जानकारी। उम्मीद करती हूँ कि आपको पसंद आई होगी। यदि यह जानकारी आपको पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन को भी दबाइए ताकि इसी तरह के वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास तक पहुँच सके।